हाय गाइस, माइक्रोवेव में इसका हम वीडियो पहले बना चुका है ऑलरेडी, जहाँ पे कस्टमर को प्रॉब्लम था डिस्प्ले पीसीबी की। कस्टमर के यहाँ पे डिस्प्ले पीसीबी जो नॉब होती है वो ठीक से काम नहीं कर रहा है। तो आज हम लेकर के आ चुके हैं ऑलरेडी यहाँ पे नया। इसको हम खोल ले रहा है पहले। इसको जो पुराने वाले था डिस्प्ले पीसीबी उसको हम पहले खोल ले रहे हैं। खोलने के बाद देखिए ये आपका नया पीसीबी हम इसको फिट करेंगे। तो फिट करने के बाद इसको चालू करके, ये आपका था पुराना पीसीबी, ये आप लोग को दिखी लग ही रहा होगा। ये आपका नया पीसीबी देखिए, उसको खोल के अच्छे से उसको फिटिंग कर देंगे। फिटिंग करने के बाद हम चालू करेंगे माइक्रोवेव, इसका ठीक चल रहा है कि नहीं चल रहा है। और ये था आपका मेन पीसीबी, इसका साथ वो डिस्प्ले पीसीबी अटैच होता है। अब देखिए हम चालू कर लिया। देखिए अब देखिए नॉब देखिए कैसे काम कर रहा है, प्रॉपर वर्क कर रहा है। 10-20 करके वो बढ़ते जा रहा है। तो इसी में जो प्रॉब्लम था इसको हम सॉल्व कर दिया। अभी देखिए स्टार्ट कर दिया ऑलरेडी, चालू हो गया माइक्रोवेव, कुछ प्रॉब्लम नहीं है। तो कस्टमर का प्रॉब्लम जो था उसको सॉल्व कर दिया डिस्प्ले पीसीबी चेंज करके। उसको रिपेयर भी हो सकता है, लेकिन कस्टमर को चाहिए था नया, इसलिए हम नया ही लगा दिया। अब मेरा कंप्लेन जो था वो सॉल्व हो गया। अब